आज हम बात करेंगे ड्राई कोच को धूम्रपान से कैसे ठीक करें। खांसी दो प्रकार की होती है, जिसमें सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी शामिल है। कोल्ड कोच का वीडियो हमारी YouTube चैनल पर आपको मिल जाएगा। जुकाम व फ्लू के कारण होने वाली सूखी खांसी आमतौर पर 1-2 हफ्तों तक रहती है और तीसरे हफ्ते तक धीरे धीरे खत्म हो जाती है। वहीं अगर किसी वायरल इन्फेक्शन के कारण सूखी खांसी हुई है तो यह कई हफ्तों तक भी रह सकती है। इसलिए सूखी खांसी को क्रॉनिक माना जाता है। कुछ सामान्य तरीकों से सूखी खांसी से बचाव किया जा सकता है। पर्याप्त पानी पिए, शरीर में पानी की कमी न होने दे, अधिक धुएं, धूल या वायु प्रदूषण वाली जगह पर न जाए, तंबाकू का धूम्रपान न करें। आपकी खांसी मौसम परिवर्तन की वजह से है तो आप धतूरा का पंचांग, हल्दी, अजवाइन इनमें से किसी एक को कूटकर धूम्रपान करें। आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। अगर आपकी खांसी क्रॉनिक है तो सरपुंखा की जड़ का पाउडर बना ले और इससे धूम्रपान करें। यह धूम्रपान मुख से करना है। ऐसी छोटी छोटी बीमारी के लिए विलायती दवाई से बचें और हमारी प्राचीन प्रणाली को अपनाएं। आप स्वस्थ रहे, आपका परिवार स्वस्थ रहे। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु।